दोस्तों, यदि आप लंबे समय से खांसी से परेशान हैं, काफी ट्रीटमेंट आप करके थक चुके हैं, तो मैं आपको आज बताता हूँ एक घरेलू नुस्खा जिसको करके आप खांसी से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, करना क्या है, आपको लेना है अदरक का रस। तो अदरक का छोटा टुकड़ा आपको कूट कर उसका रस निकाल लेना है। उसका रस आपको 1 से 2 चम्मच शहद में आपको मिलाकर रात को सोते समय आपको इसको सेवन करना है और सुबह खाली पेट सेवन करना है। दोस्तों, मात्र 3 दिन तक इसको आप करिए। दोस्तों, इस नुस्खे से आपको खांसी में आराम मिलेगा।